हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूँ दुनिया के एकमात्र जहरीले पक्षी के बारे में। क्या आपको पता है? आपको अगर नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ। दुनिया के एकमात्र जहरीला पक्षी जो कि पितुही है, यह सिर्फ न्यू गिनी देश में ही मिलता है। यह इतना जहरीला है कि अपने मुख से यह विष छोड़ता है, जिससे यह किसी भोजन पर गिरता है तो इसे खाने वाले की मौत हो जाती है और साथ ही यह मानव के लिए भी हानिकारक है। क्या आपको इससे पहले यह पता था? आपको नहीं पता था तो हमें कमेंट में करके अवश्य बताइए और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।